हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। ये तो विंटर सीजन है। बच्चों को, बड़ों को जुकाम एंड खांसी बहुत होती है, तो उसके लिए एक प्यारा सा होममेड टिप। एक स्पून को गैस पे गरम कर दीजिए। गैस ऑफ करने पर उस स्पून में थोड़ा सा हनी, उस हनी में थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा टर्मरिक पाउडर, काली मिर्ची पाउडर एंड हल्दी पाउडर मिक्स करिए। इसको इस तरह मिक्स करिए और जिसको भी खांसी जुकाम रहेगी उन लोगों को थोड़ा सा चटाइए। बस खांसी पूरी कंप्लीट। थैंक यू। सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक मी।